हैव यू ऑल्सो हर्ड दिस थिंग कि हमें गला खराब होते या हमारा जब जुकाम होता है हमें खट्टा फ्रूट नहीं खाना चाहिए या हमें खट्टा फ्रूट नहीं देना चाहिए? कई बच्चे ये सोचते हैं या कई पेरेंट्स ऐसा सोचते हैं कि खट्टा फ्रूट खाने से हमारी इम्यूनिटी है या हमारा गला खराब बढ़ जाएगा, कफ ज़्यादा आ जाएगा। बट आई जस्ट वांट टू क्लियर इट कि ये खट्टे फ्रूट जैसे कि संतरे हैं, किन्नू है, ये स्पेशली विंटर सीजन में ही आते हैं। जब हमें सीजन में ही ये फ्रूट्स मिल रहे हैं, सो हाउ इट कैन डैमेज इट? सो देर इज अ मिथ, ऐसा कुछ नहीं होता है। जो भी ये खट्टे फ्रूट्स होते हैं ये आपके विंटर्स के टाइम पे आपकी इम्यूनिटी, आपका विटामिन सी लेवल एंड देयरफॉर एक्ट एज एन एंटीऑक्सीडेंट टू द बॉडी. So it is a very beneficial fruit in winter especially, so never ever ignore it.